तो मैं अभी आप जयपुर में ही था और अपनी बाइक ना ही से सर्विस खातर आयोडा था। तो बाकी दिखा देखो कब तक आज जाओ बढ़िया सर्विस है जाओगी उसके बाद चलाना। तो फिलहाल तो अभी आयोडा था, दोपहर में आया था यार, देख रहा को बिल्कुल पड़ को ऑयल डलवाए थे ना इंजन में को। तो अभी खड़ी करी से बस ऑयल आयल कराने का तो पेमेंट कर दी। बाकी अभी जा रहा उसमें दोबारा बाहर ना आगो तो अभी जाग के और फिर देखा यहाँ के ऐसे आज दिसी कब दिसी बाकी फिर बता देंगे था जैसी बात रहेगी वो। और अभी चलो चला वटी ने बता दी लोग के अंदर कंपनी के साइड एजेंसी कंपनी का नाम आवा एजेंसी कंपनी कुछ भी मान लो। तो अभी चल रहा है कुल भी खा लो मित्रों अभी जा रहा भाई भीतर में आप एजेंसी में। एजेंसी है कंपनी है किस है एजेंसी अपने साथ अपना मित्र दीपक भी है। और अब जा रहा है वापस अपने या पड़ेगी देख लो मेरे तो कुल प्योर पड़ेगी यार, दुख है को तो आप पहुँच गए एजेंसी में। चलो फिर तो कैमरा करके देखो चला। के बाद मैं तो चॉकलेट की बढ़िया लग रही है बढ़िया। अरे अरे चलो भीतर गे के चला चल खा ले खा ले बजाज की है ना कंपनी। अरे पानी पी लेंगे पहले। और अपने भाई साहब घर वापस ले आए बाहर ना, क्योंकि अभी जठे पानी पेपर लग गया वठे भाई साहब की टी शर्ट डाली होगी तो अभी टी शर्ट सुबह बाद खातर धूप में आयो सुखा खातर धूप दिखाया यार टी शर्ट ने नू कोई ना 2 मिनट में ना सूखा भाई कोई से बनियान कोई से सूगी यार चल चला चलो जब किसे भी सो आप कैमरे की नज़र में हो भाई गाड़ी खड़ी थी NSB से क्या कौन सी थे RS कितनी गंदी है रे यार जनबे धनिया की और इधर फिर दिखाऊंगा पूरी तैयार है बाद कल दूसरों को लोग बनाऊंगा ना जब दिखाऊंगा तो मैं अपनी बाइक के भी बनाते हैं कोई ना। अभी तो कंपनी में आया था। अरे ओए ब्रदर अभी KTM की कंपनी में बहुत सारा तो
बढ़िया कौन है रे एजेंसी, बढ़िया कौन है भाई, है गंदी एजेंसी है, वीडियो भी ना बना पाती। मैं तो मजा ना आयो वैसे वर्कशॉप की वीडियो बना तो भाई पड़ेगी के बहन पड़ेगी रे। अरे तो किसी वर्कशॉप की वीडियो बना रहे हैं ये यार, वो तो के आटा की वर्कशॉप की वीडियो बना रहे हैं तो भैया वर्कशॉप की वीडियो ना बनाओ। अरे यार हद होगी यार, क्या मतलब हो छोड़ यार उसे यार, है वीडियो ना बना पाती या कौन सी ये भाई टी शर्ट तो बजाज की पहले ऐसी KTM को काम करना करी है भाई। वही ललित ये टी शर्ट तो हैं बढ़िया कौन है, दोबारा ना करवाऊँ राशि काम कहूँ मोटरसाइकिल काम दोबारा ना करवाना रे भाई साहब, वीडियो ना बना पाजी फिर ना कि मैंने माई बंद करवा दी, शर्म आनी चाहो नहीं, ये वीडियो ही तो बनाई थी और तो कि ना करो ना, तो कहने छेड़ रहा ना कि मैं और ना तो कोई मोटरसाइकिल ने किम करियो छोड़ कोई ना इंजॉय करो अपना व्लॉग में दिखा देंगे अपनी मोटरसाइकिल ने वीडियो। ब्लैक कैट दिखाऊंगा अपना काला वाला ब्लॉग में, बढ़िया तैयार है आ जाओगी जब, आज तो खुल रही थी जब थोड़ी ठीक ना लगेगी, कल देखिए बढ़िया ब्लैक कैट दिखाऊँ था सारा ने। अभी तो क्या कर सकूँ, अभी तो अपने घर तो लाग रो अपने फ़ोन में मगन है कर। ये सारी गंदी पड़ी थी तो बैठा तो भी बैठा जब भी सारी गंदी पड़ी, कोई ना क्या कर रही है फिर बोला आपको क्या सर कंप्यूटर सर ये स्पीड के अंदर 4 लोग फिर ये कि बाढ़ में रहते हैं बेचल सारी दीजिए आप आ गो जितना हो चल तो आए नहीं अभी तक। भाई तो कहना ही बस चलो सा जल्दी क्लिक कर जा है, नहीं कोई तो ब्याज तो काट जाओ तो कट जाओ। जबकि काट रो था अपने भाई जो ब्याह गा नहीं कोने खिलाड़ बढ़िया से भाई, कोने कंप्यूटर तो नहीं थी भाई, कोने मज़ो ना आयो कंप्यूटर के साथ खेलवा में, और या एजेंसी में काम करवा के मज़ो ना आयो वैसा ही जैसे कंप्यूटर के साथ खेलवा मज़ो ना आया वैसा। बजाज एजेंसी एजेंसी थू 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 भैया वीडियो मत बनाओ भैया, कोई ना वेटिंग रूम में चलो ठीक है भाई, वेटिंग रूम में आ जाएंगे हम, बाहर हो रहा है हम तो वेटिंग रूम की बजाय भी और भी बाहर आ गए, हालत देखो कैसी है रही है। रूम में जहाँ से यार अभी वेटिंग रूम में जाकर और फिर अपना गेम खेल लाँगा अपन, तो परेशान है रूम में बैठा साहब, मतलब गेम खेल लाँगा बैठे थे तो बोला कि बाहर से उड़ा वेटिंग रूम में जाकर वेट करो भाई, वेट करा और तो बाकी क्या करा, चलो कोई ना। आवाज़ बहुत देर का क्या टीवी की एलईडी की आवाज़ आप भी ना रही है ज्ञान करता हो खेलेंगे लगा
क्या बोनस है भाई? मस्त लड़की सिस्टर हैं। चलो दिखा वॉलपेपर दिखा, बदल दियो तो बहुत सुंदर लगाए। कौन तो लगा नहीं लगा तो गेम लगा। चल लगा। तो अभी अपनी मोटरसाइकिल काम होगो और अब जहाँ थोड़ी देर में बैठे था। अभी तो टेस्ट ड्राइव जाए थी, मतलब कि चेक कर पका थी टेस्टिंग कैसी गई कैसी की ना, जो समस्या से वो देख पका थी। उसके बाद फिर अब जहाँ रूम पे अभी चेक कर पका थी राजा उससे रोहित गए से। नहीं खड़ी रही थी उधर मोटरसाइकिल, कोई ना लेकर जब उन्हें खड़ी कर दी थी अक्की बात से वो पुरानी खड़ी की देख कर गया ही मैं। सर्विस खातर रख वैसे ही खड़ी करके जाई सी हुई है, खड़ी भी कर ली सी के। तो अभी जा रहा था फिर बात कराना यार, गिरान है वो पूरा दिन है, वो काफ़ी टाइम है वो पूरा दिन तो ना 5-6 बजे सिखाया था। कब सिखाया था पर 4:30-5 बजे बस इतना ही आया था। अभी जा आज भाई आपका गया था अपने वो बाइक की सर्विस करो अब्बा, वो थाने बाइक ना दिखाई से वैसे खुलेट दिखाई थी। तो बाइक दिखाऊँगा कौन सी से कल बताऊँगा, अभी ना बताऊँ तो इतना थान पता चाल को कि बजाज की से और ना बजाज की कुछ दो एजेंसी थी, भूल ही गए मेरे दिमाग में। KTM की भी हो उसके से KTM की है कि तो KTM की से अब बताओ तो कोई दिक्कत होने वो तो बाकी थान बेचाल को कौन सी से ना बेचाल कोई दिक्कत होने। अब थान कार दिखाऊँ कौन सी बाइक से। और अभी नहायो धोयो सूँ लगभग 6-6:30 बज रहा थी, तो नहायो धोयो सूँ और अब भाई या लोग न करांगा पूरे ही ख़त्म, क्योंकि अब और की मैं आ थी कौन बना बाहर तक के बनाऊँ कुछ दिख ही कौन यार। मतलब कि अब पूरा दिन जब थान बता रहा एजेंसी में गया वो बेर्च को तो थोड़ा सा कम ही बन पाई होगी और पता भी उन्हें कितनी ही बनी। रुको मैं अभी पीछ लो कैमरा करके और फिर बात करूँगा थारा से। तो अभी मैं पीछ लो कैमरा कर लियो और अभी बात कर सकूँ तो पढ़ना यार पिछला कैमरा में बढ़िया ना आ रही ना पर कोई ना। तो आज थान दिखा रहा था मतलब जो काम करो, मतलब काम के थो यार, या तो एजेंसी में गया था तो या वजह से माँ को कोई आठ होने यार एजेंसी में तो जानो भी से तो थोड़ी सी वट्ठे बना ली। और बाकी दोनों टाइम मिले हो कौन एजेंसी में ही काफ़ी टाइम लाग गो यार, गया जब सुबह छोड़ कर आया फिर लेबा भी गया तो या वजह से घणो टाइम लाग। अब बढ़िया ना धो लिया, अब सोवांगा जल्दी सोवांगा तो यह वजह से अब ये कुछ ना हो पाओगो तो यह व्लॉग ना कर देंगे पूरे ख़त्म। अब मिलांगा नए व्लॉग में फिर। तो चलो ठीक से अब कल का व्लॉग में ध्यान दिखा देंगे कि मोटरसाइकिल कैसी है कैसी ना। तो अब कल मिलांगा मतलब कौन सी शहर कौन सी ना, तो कल मिलांगा।